जी मित्रों की हाल चाल आप देख लो जो टायर चेंज कराने की नौबत आ जाती है कितना पता लगता है आप देख लो फुली क्रैक्स आ गए ने टायर ते पंचर्स ते भी स्पॉट्स है इदा तुम रिकोगनाइज कर सकते हो। देखो किड्डे वड्डे वड्डे कट्स आ गए ने टायर पूरा आकड़ गया हूँ यानी टायर कदे भी बस्ट हो सकता है। देख लो साइड से भी क्रैक्स मान मेरी मेहमान मेरी तू है जान मेरी पसंद तेरा तौबा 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 तौबा।